हेलो एवरीवन, हमने रेस्क्यू किया एक छोटे से बुलबुल के बच्चे को। देखिए ये ईंटे के नीचे छुप गया है क्योंकि इसके एक भाई को एक कौवा उठा के ले गया और उसको खा डाला। तो कौवा यहीं पर था, हमने उसको भगाया ताकि इसको भी ना खाए, इसलिए हम इसको अपने घर पर रखेंगे। देखिए बच्चों ने कितनी मेहनत से उसको पकड़ा है, काफ़ी इसने भाग दौड़ किया। देखिए ये अब बोल रहा है क्योंकि ये अपनी फैमिली को याद कर रहा है। मैंने इसको चावल खिलाने की कोशिश की पर ये देखिए मुँह ही नहीं खोल रहा। और अगली सुबह जब मैं इसे छोड़ने ही वाली थी तब देखा बगल में सांप का बच्चा। भैया बच्चों की भरमार आ चुकी है मेरे घर पे। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलना और हाँ सब्सक्राइब भी कर देना।